देखो बताओ मैं कैसी लग रही, अच्छी लग रही या नहीं लग रही? ऐसा भी ये बताओ। मैं जल्दी कर ज्योति। हो गया हो गया हो गया जल्दी। ए अनिका चलो गाड़ी में बैठो तुम। लग रही मैं भाई बहुत से नु क्या है, खुले बाल ना अच्छे लगते, बांध ले बाल। बताओ मेरे बाल अच्छे लग रहे खुले या नहीं? लग रही मैं मॉडल सी या नहीं? आप लोगों का कमेंट आना चाहिए, मैं अच्छी लग रही हूँ या नहीं लग रही? बताना मेरे बाल खुले अच्छे लग रहे हैं या नहीं।